हाई ब्रिबन आपका क्वेश्चन है, ब्रिटेन में रेलवे के क्षेत्र में हुए आविष्कारों का वर्णन कीजिए तथा औद्योगिक प्रक्रिया पर पड़े प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। पहला, भाप का रेलवे इंजन। दूसरा, फुफकारने वाला दानव। तीसरा, सल्चर नामक इंजन बनाया। प्रभाव की बात कर ले तो यह परिवहन वर्ष भर चलता था। सेकंड, माल व यात्रियों को अधिक मात्रा में ले जाया जा सकता था। यह सस्ता व तेज परिवहन था। सो थैंक यू।